पराठा बिरयानी। हेलो, आप लोग अच्छे होंगे। मैं नया साइट पे अभी आया हूँ लॉर्ड्स में, जो सारी मशीन का ऑडिट, मतलब जो भी है मशीन सारी चेक करना है फाइनल। और कोल्ड रूम हुआ, डीप फ्रीजर हुआ, सीसी टाइप का, ग्लासी टाइप का फ्रिज हुआ, जो भी है टू जेड उसका सब चेक करेंगे और आपको भी दिखाएंगे। ये नई साइट हमें मिला अभी, तो सेक्टर 62 ये नोएडा में लॉर्ड्स है। तो चल के दिखाते हैं और विजिट करते हैं क्या क्या प्रॉब्लम है नहीं है। तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक कीजिएगा। चलते आगे देखते हैं क्या क्या प्रॉब्लम है। सारा आ जाए। कॉल रूम में जो चीज़ पड़ा हुआ है, ये आइस मशीन। अब ये वही चलना है, तेरे को अब आउटडोर में चलना है, बंद कर दिया।